अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब। और मैं आज बना रही हूँ नूडल्स जो बच्चों को बहुत पसंद आती हैं। तो ये है सूर्य नूडल्स। तो ये बहुत, इसमें मसाला भी बहुत टेस्टी रहता है, बहुत अच्छा है। तो आप इसको ट्राई कीजिएगा। इसमें मसाला भी रहता है, टेस्टी रहता है बहुत। तो मैं यही मंगवाती हूँ, मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद है। आप भी इसको ट्राई कीजिएगा, ठीक है। चलो, मैंने पानी रखा है आधा लीटर। तो इसमें अभी पानी बॉईल होता है तो हम इसको नूडल्स इसमें डालेंगे, ठीक है।